ओके। चलो ओ मारियो चलो भाई एक मशीन दिखा लेंगे हाँ। दिखा दो वापस हैं बस एरिया बता के बाकी सभी दिखेगी। रास्ता का उनकी का हाँ उधर दूसरी जो ना पलाड़ी कोठी वाली हाँ दिक्कत। तो ये मशीन वालों को पकड़ो ये है इनको ठीक है ना। हाँ ये पूछा तो शुरू था। हाँ दिला देंगे कोई बात नहीं इनको बात करो हैं मशीन वालों से दिलाएंगे कोई बात नहीं पैसे मिल जाएंगे कहीं जाएंगे नहीं है। आप लोगों का लोकल लाइजनिंग कौन देखता है सर? लोकल लाइजनिंग कौन देखता है? लोकल तो भाई सभी मतलब अपने अपने यूनिट वाले देते हैं जो भी है मशीन वाले हैं। अच्छा हमारे तो भाई आरजी वाले तो क्या है ना वो रोल बता देंगे यहाँ करना है बाकी उनका लेना देना नहीं। हाँ नहीं वो ड्रिलिंग का एक वाले देखते हैं अलग अलग यूनिट वाले अलग यूनिट वाला होगा लोकल लाइजनिंग अलग करता होगा। देने के बाद उनको खेत बता देते अपने खेत वाले से अपने आप बात कर लेते हैं यूनिट वाले। हाँ वो नहीं तो आप लोग लोकल आदमी कोई रखा होगा ना खेत वालों का नाम पता करने के लिए। है ना लोकल आदमी यहाँ काम करते ना कॉन्ट्रैक्ट डीलिंग में लेबर रहती है वो बता देते हैं। अच्छा इतना दिन से काम करना तो ये जिसके खेत में काम है उसको अगला खेत पूछ लेते हैं किसका वो बता ही देते हैं भाई उसका पुराना आदमी। हाँ वो तो है पूरा कर लेते हैं अपने आप बता देते हैं लोकल वाले आदमी बहुत रहते हैं। आप यहाँ की लेबर रखोगे ट्रैक्टर रखोगे जीप रखोगे वो अपने आप ही बता देगा सब रास्ता है। वहाँ जाना है ये करना है उससे बात करनी है। कितना डेप्थ तक आप लोग यहाँ भी ड्रिलिंग कर रहे हैं? यहाँ बहुत किया है 720 520 720 जैसे नहीं भैया कॉन्ट्रैक्ट जो आया तो 400 से 600 आया ना। हाँ वही पूछ तो हमारा तो 700 तक भी किया है। अच्छा कोर में तो घास जम गई। काफी लंबा है ना काफी दिन से है ना बारिश में ये देखो है है ये सर पूरा देखो कितना पीपीएस है तो माइकेसियस है पूरा। हाँ सिस्टम माइका सिस्टम है पूरा पूरा। बीक्यू कर रहे हैं क्या? वो तो बाद में चेंज करना पड़ता है। कर रहे हैं। हाँ इल्मेनाइट इसमें कौन सा है किसमें आपको मिल रहा है?
वो तो कहीं कहीं दिखता है, यहाँ दिख नहीं रहा, चिन्ह नहीं लगा है ना, आया नहीं कहीं। हेलमेट पिंक कलर का होता है, इसमें नहीं आया। बीच में ऐसे में क्वाड जेट में भी आ जाता है, ऐसे कोई बात नहीं है। जैसे पिंक दिख रहा है ना मामूली मामूली है, इसमें भी क्वाड जेट में भी आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं वो है नहीं है। बोरल डेप्थ ही कितना है? 700 मीटर तक जाएगा? नहीं नहीं नहीं, ये तो कम होगा शायद। 400 मतलब 400 तक जाएगा। हाँ, ये थोड़ा मशीन हल्का है ना। ये तो आपका कौन सा है? मशीन का नाम क्या है? आरडी। ये कन्वेंशनल है, हमारे पास अभी कन्वेंशनल रिग नहीं है, सब हाईटेक है। सही है, बढ़िया है, तो वो बढ़िया वो फास्ट भी होगा और वो ज़्यादा भी होगा डेप्थ। अच्छा, हाँ डेप्थ तो ज़्यादा है। इसमें तो थोड़ा ही क्वार्ज आया हुआ है, बाकी फिर ये ऐसा ही मिलता जुलता आएगा बस, नहीं थोड़ा बहुत कहीं हार्ड आया तो आया, नहीं तो बस। अब तो एक क्वार्ज तो नहीं है। आपका क्वार्ज तो ये हो गया, ये क्वार्ज है। हाँ, ये क्वार्ज नहीं है, ये प्रोजेक्ट नहीं है, प्रीवियस में वो वाइट वाले ये कहीं कहीं आ रहे हैं। थोड़ा इसका इसको कौन सा नाम रॉक बोलते, क्या है सर इस रॉक को? प्रीवियस में है ना, वर्ल्ड वाइड का सिस्टम है ना, नाम। हाँ ये सिस्टम सिस्टम है ना इसमें। सिस्ट आपका वो है इधर, सिस्ट जो है ना माइका सिस्ट, ये है, ये सिस्ट है आपका। क्रिकेट भी आता है। अच्छा, ठीक ही है, फॉर्मेशन इतना डिफरेंट नहीं है। नहीं, मशीन को भी सही हो जाएगा, दिक्कत नहीं। और मशीन में होता अच्छे से। कब से मशीन लगी है ये? ये तो काफी साल हो गए, 5-6 साल हो गए। अरे नहीं, इस बोरल पे मशीन कितना अच्छा, थे? इस पे 1-1.5 महीने हुई है। 1-1.5 महीना हुआ। यहाँ तो काम 5-6 साल से 7 साल में से। क्या दिक्कत है? हाँ रास्ता खराब हो जाता है, गाड़ी घोड़े ठीक से नहीं आते हैं, तो रास्ता खराब हो गया तो उसको थोड़ा लंबा टाइम में लगता है। इसी मशीन के आसपास होगा। चलिए ठीक है। वहाँ से यहाँ तक वो एरिया बताया ना, वो एरिया में रोड से लेकर ये गाँव तक आगे इस तक। ब्लॉक है, एक मेन ब्लॉक है, उसमें